बैंगलोर फोक रॉक बैंड स्वरात्मा के साथ भी इनका लंबा जुड़ाव रहा है और हम सब जानते हैं कि एंटी सीए प्रोटेस्ट के दौरान इनकी कविता तुम कौन हो बे बहुत प्रसिद्ध हुई थी। पुनीत भाई। डरो छिपकली से, चींटी से डरो, डरो कॉकरोच से, मकड़ी से डरो, डरो ऊंचाई से, गहराई से डरो, पानी से, आग से, मूर्ख से, अपने आप से, डरो चोर से, धोखे से डरो, डरने के हर एक मौके से डरो, डरो खुदा से, खबीस से डरो, हर बार नई चीज़ से डरो, बस उस हत्यारे से मत डरो जो तुम्हें डरा के तुम पे राज करना चाहता है। बस उस हत्यारे से मत डरो जो तुम्हें डरा के तुम पे राज करना चाहता है, तुम्हारी चुप्पी को अपना ताज करना चाहता है। धर्मराज। शंका की बू सूंघ के दौड़े अंधे जंगली कुत्ते जैसी, दांत गाड़ के चीर फाड़ के नोच खाएगी डेमोक्रेसी, फिर कौओं का झुंड बनाकर लाश पे काएं काएं करेगी। धर्मराज। धर्मराज तुम मातम गाओ, भीड़ हमारा न्याय करेगी। कुंठाओं के नाखूनों को नरम मांस का चस्का भाए, लाल हैं गुस्से से जो माथे, किसके खून से प्यास बुझाएं। हर दूजे आदम के भीतर हत्यारे का बीज छुपा है, जहर बुझे धर्मों का पानी रोज उसी को सींच रहा है। बेकारी सस्ते दामों पे खाद उसे सप्लाई करेगी। धर्मराज। धर्मराज तुम मातम गाओ, भीड़ हमारा न्याय करेगी। प्रजातंत्र के कार्डबोर्ड पर सांप और सीढ़ी रचा गया है, सीढ़ी का विज्ञापन देकर सांप सभी को पचा गया है। जो प्रयोगशाला के मूषक अकलों से बेरोजगार हैं, बाहुबल की राह दिखाती हिंसा उनका रोजगार है। तानाशाह की प्रबल प्रेरणा मूषक को महकाए करेगी। धर्मराज। धर्मराज तुम मातम गाओ, भीड़ हमारा न्याय करेगी। भीड़ थी किसकी, कौन मरा है, इसमें सबकी दिलचस्पी है। सबके अपने हित हैं साधो, सबके हाथ में एक पर्ची है। पर्ची से लीडर का भाषण मार के रट्टा बक देंगे वो, भीड़ के आगे लाओ उनको चिंदी चिंदी उधड़ेंगे वो, फिर उनके चिथड़ों पे सत्ता वोटों का व्यवसाय करेगी। धर्मराज। धर्मराज तुम मातम गाओ, भीड़ हमारा न्याय करेगी। अच्छा, अविनाश जी कविता कह रहे हैं, वो कविता सुना देता हूँ मैं। तो इस कविता सुनाने से पहले ज़रा सी भूमिका देनी पड़ेगी। भूमिका यह है कि एक नाटक के लिए कविता लिखी गई थी। नाटक का नाम था सुपनवा का सपनवा, और उसका जो हिंदी रूपांतरण मेरे दोस्तों ने किया था, तो उन्होंने नाटक भेजा मुझे और कविता लिखने को कहा। तो नाटक में एक सीन है, उसमें क्या होता है कि एक गांव के बीच में मैदान में बड़ा सा गड्ढा खोदा जा रहा होता है। उस गड्ढे में गांव के ज़मींदार का जो मुंशी और पहलवान कुछ होते हैं, वे बड़ा सा लोहे का बक्सा डाल रहे होते हैं, और गांव के जो लोग होते हैं चुपचाप देख रहे होते हैं। बड़ा एक लड़का होता है, उसका नाम होता है सूपना, और सूपना को सवाल पूछने की बहुत ख़राब आदत होती है। वो पूछता है कि भाई ये बक्सा क्यों डाल रहे हो, क्यों डाल रहे हो। उसको डाल दिया जाता है एक बार, दो बार, फिर मुंशी थका के कहता है, देखो यार, ये जो बक्सा है इसके अंदर हमारे ज़मींदार साहब के कपड़े, किताबें, साहित्य, वंशावली, ये सब जा रहा है, और आने वाले वक्त में जब पुरातत्ववेत्ता, आर्कियोलॉजिस्ट इसको खोदेंगे, निकालेंगे, तो जानेंगे कि हमारे कपड़े कैसे होते थे, हमारा साहित्य क्या था, हमारे बर्तन कैसे होते थे, तो हमारी वंशावलियाँ क्या थी। तो सूपना कहता है, हम मतलब कौन, इसमें हमारे कपड़े कहाँ हैं, हमारे बर्तन कहाँ हैं, हमारा साहित्य कहाँ है, हमारा इतिहास कहाँ है, हमारी वंशावलियाँ कहाँ हैं। अब सही सवाल पूछता है तो पीट दिया जाता है, और यहीं पर ये गीत होता है। इसको मैं सिर्फ बोल के सुनाऊंगा। ये भी वक्त आपका है, आने वाला वक्त भी, ये भी वक्त आपका है, आने वाला वक्त भी, हम भी आपके हुजूर और हमारा रक्त भी। आपके हैं सारे बांस बांसुरी भी आपकी, आपके हैं सारे बांस बांसुरी भी आपकी, छातियां हमारी आपकी, छुरी भी आपकी।
मालबोरो हाट जैसी चिमनियां भी आपकी, 8 लेन एक्सप्रेस धमनियां भी आपकी, कस्बों के जवां रुखों पे मुहासे शॉपिंग मॉल के, हर गली में आपने रखे हैं कुत्ते पाल के, हर अकेला दब गया है आपकी ही भीड़ में, आपका ही है रबर हुजूर मेरी रीढ़ में। साम दाम दंड भेद सारे वेद आपके, आसमां में जो भी हैं वो सारे छेद आपके, जो हमारा है हुजूर वो हुजूर आपका, मुंह हमारा आपकी ही चप्पलों के नाप का। सभ्यता की खोज में मिले सबूत आपका, संस्कृति को सींचता रहा था मूत आपका। देह आपकी मिलेगी रेशमी लिबास में, कुछ अघाए बर्तनों का सेट होगा पास में। सभ्यता हो पूरी कैसे आपके बिना मिले, हम तो आम हैं हमारी गुठलियां भी ना मिलें। नाश हो जाएगा टूटी पसलियों का ढेर भी, फांसी की लताओं में लिपट के सूखे पेड़ भी। जर अजर में आप हों दर बदर से हम मिलें, चर अचर में आप हों और गटर में हम मिलें। लोग बोले आप खास, हम थे सत्यानाश तो, नंगे नाचते थे हम अगर प्रभु उदास हों। बुद्धिजीवी चमड़ी आपकी कृपा से पिंक थी, सारे न्यूज़पेपरों में आपकी ही इंक थी। एक्सीडेंट में हमारे आप बैक सीट थे, हर चुनाव बाद देखी आप वही पीठ थे। बहुत शुक्रिया। हाँ, एक और छोटी कविता। तो इस कविता का नाम है सामूहिक चेतना, और मुझे इसमें आपकी ज़रूरत लगेगी। ज़रूरत इतनी सी है कि एक जब लाइन आएगी सामूहिक चेतना, आपको दोहराना है मेरे साथ, सिर्फ इस तरह से एक बार अगर हम रिहर्स कर लें। सामूहिक चेतना, सामूहिक चेतना, सामूहिक चेतना, बिना शर्म के प्लीज़ दोहराइएगा। तो सामूहिक चेतना के बस देता हूँ कि ये कविता में 2012 में लिखी थी, जब बहुत बड़ा वर्डिक्ट आया था किसी की मृत्युदंड का, और उसमें बिना सबूत के इस आधार पे दंड दिया गया था कि देश की सामूहिक चेतना ये चाहती है। तो उस दिन ये जो शब्द बड़ा पॉजिटिव था, मेरे मन में बड़ा बदल गया इसका मतलब। भेड़ की भीड़ का अंधी आरी लिए, एक कमजोर का यूं गला रेतना। बच्चों जनतंत्र में इसको कहते हैं हम सामूहिक चेतना, सामूहिक चेतना। भेड़ की अक्ल पे ऊन दूजे का है, पेट में भी चिकन खुद के चूजे का है। ऊन का रंग ही उसका ईमान है, भैंस से भी बड़ा उसका अज्ञान है। उसने कल ही पढ़ा था ये मुखपत्र में, रोग है दोष है होना संवेदना, दूर इसको रखो और दोहराओ तुम सामूहिक चेतना, सामूहिक चेतना। भेड़ मैं नहीं ट्वीट करती है अब, सत्ता रोटी वहीं हीट करती है अब। भेड़ के साथ जो ना शवासन करे, भेड़ उस पे दुशासन का आसन करे। देशभक्ति का पर्यायवाची लिखा, उसने एक रंग में डूबी उत्तेजना। पूछा उससे जो कोई उदाहरण कहा, सामूहिक चेतना, सामूहिक चेतना। भेड़ अपने गिरेबा में झांके तो क्यों, वो तुम्हारे सुझावों को टांके तो क्यों, वो सुधारों की टैबलेट फांके तो क्यों, वो चरवाहे को खूनी हाके तो क्यों बढ़ाएगी वो, ये बताओ मियाँ जानकर सच भला, क्यों बढ़ाएगी वो एक नई वेदना। कितनी अच्छी है सौंधे शुगर कोट सी, सामूहिक चेतना, सामूहिक चेतना। भेड़ जो कि बेचारी मिडिल क्लास है, उसका अपना खुदा अंधविश्वास है, उसके सपने हैं ओहे निरे की कथा, लाइफ चेतन भगत का उपन्यास है। उसके कंधे को सहला के तरकीब से कितना आसान है उसका सर छेदना, और भर देना उसमें नए स्वाद की, सामूहिक चेतना, सामूहिक चेतना। भेड़ के घर में भी एक कमजोर है, भेड़ के पड़ोसी भी चुगलखोर हैं। बात इतनी सी वो क्यों नहीं सीखती, भेड़ के साथ भेड़ें नहीं चीखती। भेड़ सुनती रही मेरी कविता मगर, जान पाई छुपा कोई संकेत ना, और मेरे साथ में गुनाती रही। बहुत खूब, बहुत खूब, अद्भुत।